जब भी मेरी बेटी को सर्दी खांसी होती है तो जादू की तरह काम करती है ये रेमेडी। उसके लिए मैंने एक पैन ले ली है और थोड़ी सी इलायची डालेगी, लगभग 1 टेबलस्पून। साथ ही 1 टेबलस्पून जितना लौंग ले ले और 1 टेबलस्पून सूखी अदरक ले ले। इस तीनों को ना स्लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे जब तक कि हल्का सा इस तरह क्रिस्प ना हो जाए। ठंडा होने पर ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफर कर देंगे और सोंड को ना आप इस तरह तोड़ के डाल दीजिए। साथ ही इसमें मैं मुलेठी का पाउडर डाल रही हूँ, 1 टेबलस्पून। बस इसे ग्राइंड कर लीजिए और सर्दी खांसी के लिए ये बेस्ट रेमेडी है। इसे ना आप गर्म दूध में डाल के पी सकते हो या शहद में मिक्स करके ले सकते हो, या कोई भी राब बना रहे हो ना उसमें भी आप ये थोड़ा सा प्रीमिक्स डालकर पी सकते हो। वीडियो को सेव करें और इस हैक को आप भी ट्राई कर सकते हो।